सुबह दूध लेने बाहर निकलूं और फैंस लोगों ने घेर लिया। इसकी माँ का मजे ही मजे। सारे एक्स बॉयफ्रेंड पैरों में गिर रहे हैं, आके माफी मांग रहे हैं। अच्छा। इसकी माँ का मजे ही मजे। और स्पॉन्सरशिप वाले वो तो डायरेक्ट सीधा घर पे ही आ रहा है चेक लेकर। इसकी माँ का मजे ही मजे। हर ब्रांड की टॉप वेरिएंट स्कूटी मेरे घर के सामने लाके खड़े कर रहे हैं। इसकी माँ का मजे ही मजे। स्कूटी चलाना आता है बीबी कल आपको? अबे चुप बैठ, सपना मैं देख रही हूँ ना, तो